एक प्रश्न में दो प्रश्न आपने मिला जी, दो प्रश्न। एक ट्रांसफार्म नाम की संस्था जो गांधरबल और उधमपुर में काम कर रहे, उससे नौजवानों को बहुत लाभ मिला है और एक उत्साह का वातावरण बना है। तो एक सूचना आपको देता हूं मैं कि वो पूरे यूटी में हम लागू करने जा रहे हैं, तो किसी डिस्ट्रिक्ट का कोई नौजवान वंचित नहीं रहेगा। दूसरा 4G 2 जिले में ही है, कोर्ट की एक कमेटी है और मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में आपको और अच्छी खबर इस दिशा में भी मिलेगी।